क्या आपने ये न्यूज़ देखी? नो डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन, नो कफ सिरप। अब लोग बिना सोचे समझे कफ सिरप लेने से पहले 2 बार सोचेंगे और ऑनेस्टली दैट्स अ वेरी गुड थिंग। हर छोटी सी खांसी पे डायरेक्टली मेडिसिन लेना ज़रूरी नहीं होता। इसलिए मैं रिसेंटली ये ट्राई कर रही हूँ हनीयम सीतोपलादी हनी। ये एक आयुर्वेदिक हनी ब्लेंड है जो थ्रोट कंफर्ट और रेस्पिरेटरी वेलनेस को सपोर्ट करता है। सबसे अच्छी बात ये इंडिविजुअल सैशेज में आता है, तो बैग में इजीली कैरी हो जाता है। ट्रैवल हो, कॉलेज हो या लेट नाइट थ्रोट इरिटेशन, बस एक सैशे एंड यू आर सॉर्टेड। एंड ऑफ कोर्स अगर कफ परसिस्टेंट हो, फीवर हो या ब्रीदिंग इशू हो तो डॉक्टर से कंसल्ट करना जरूरी है। बट फॉर एवरीडे एसेंशियल थ्रोट डिस्कम्फर्ट, दिस इज अ कन्वीनियंट ऑप्शन टू कीप विद यू।